नमस्ते दोस्तों, मैं मनीषा रोहिला स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, अभी फ़िलहाल सर्दी का मौसम है और जो सर्दी है बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सबको परेशान करती है। और ख़ासकर जो आने वाली सर्दी होती है वो ज़्यादा परेशान करती है और जो जाने वाली सर्दी होती है वो भी बहुत ज़्यादा परेशान करती है। बीच वाला जो मौसम होता है उसमें थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं क्योंकि हम उसमें अच्छे से पहन ओढ़ के रहते हैं। तो सर्दी से हम अपने आप को और अपने बच्चों को कैसे बचा सकते हैं, उनसे बचने के लिए मैं आपको 10 घरेलू उपाय के बारे में बताना चाहती हूँ, जिनको आप अपने घर पे करके अपने आप को, अपने घर परिवार में और बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को, सभी को बचा सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने घरेलू नुस्खों के बारे में। सबसे पहला जो उपाय है दोस्तों, अगर आपको सर्दी लग गई है और आपके गले में, सीने में कफ हो गया है, तो उस कफ को दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के उसे गरारे कर सकते हैं। गरारे करने से जो कफ होता है वो पिघल जाता है और वो बाहर आ जाता है। और अगर आपको बहुत सीवियर तरीके का कफ हो गया है, बहुत ज़्यादा कफ कि आप बोल भी नहीं पा रहे हो, तो आप उसके लिए एक बीटाडिन लिक्विड आती है दोस्तों। आप 1 गिलास पानी को निवाया या थोड़ा सा, निवाए से थोड़ा सा तेज, जितना आप सहन कर सकते हो, उस पानी में एक ढक्कन आप बीटाडिन लिक्विड का डाल दीजिए और आप उससे गरारे कीजिए। जैसे ही आप 2-3 बार गरारे करोगे दोस्तों, उससे गरारे करने के बाद दोस्तों आपका पूरा गला साफ हो जाता है और जितना कफ होता है सारा का सारा बाहर निकल जाता है। उसके बाद जैसे अगर आपको कफ होता है तो कफ के साथ साथ आपको खांसी भी होती है। कई बार लोगों को क्या होता है, कफ वाली खांसी होती है और कई बार सूखी खांसी होती है। लेकिन कफ का जो मैंने बताया आपका गरारे वाला तरीका यूज़ करके आप उस कफ को बाहर निकाल सकते हैं। फिर बात रही खांसी की। उस खांसी को दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, किसी पतीले में 1 गिलास पानी डाल लीजिए और उस पानी में थोड़ा सा अदरक कस के डाल लीजिए। जैसे आप चाय को बॉईल करते हैं ना दोस्तों, उसी तरह आपको उस पानी को भी बॉईल करना है अदरक के साथ। जैसे ही पानी वो बॉईल हो जाता है तो उस पानी को आप छान लीजिए और छानने के बाद उसमें थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी काली मिर्च, उसको मिला के जैसे आप चाय को सिप सिप करके पीते हैं, वैसे ही उस पानी को आपने सिप सिप करके पीना है। तो जैसे ही वो पानी आपका गले से होता हुआ जाएगा, तो जो खांसी के कारण आपके गले में जख्म हो गया है दोस्तों, वो जख्म भी उस पानी के जरिए ठीक हो जाता है। आप एक बार आप उसको करके देखोगे दोस्तों, तो उसके साथ साथ आपको क्या होगा कि आपका बार बार करने का मन करेगा। तो आप उसको हर 3 घंटे या 4 घंटे के गैप पे उस पानी को आप बना के आप पी सकते हैं। कच्ची हल्दी भी दोस्तों कफ को दूर करने में बहुत हेल्प करती है। कच्ची हल्दी क्या होती है कि एंटीबायोटिक का काम करती है आपकी बॉडी में। तो आप दूध जो पीते हैं उस दूध को सिंपल पीने की बजाय, क्योंकि जो सिंपल दूध होता है वो भी कफ बनाता है, उस दूध में आप कच्ची हल्दी को कस के उसमें मिला सकते हैं। और उसमें चीनी मिलाने की बजाय दोस्तों गुड़ या शक्कर का इस्तेमाल कीजिए, वो भी आपके कफ को दूर करने में आपकी बहुत हेल्प करती है। और कच्ची हल्दी वैसे भी आपकी अंदर की बॉडी जो हड्डियां होती हैं उनको बहुत मजबूत बनाती हैं। तो ये कच्ची हल्दी आपके लिए एक तरह से रामबाण साबित हो सकती है। इसको बच्चे और बड़े सभी पी सकते हैं। इस दूध को बहुत ही अच्छा लगता है पीने में। दोस्तों, तुलसी के पत्ते भी सर्दी को दूर करने के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं। सुबह के टाइम आप 3 से 4 पत्ते तुलसी के अगर आप चबाओगे तो वो आपकी बॉडी को गर्म रखेंगे और सर्दी से दूर रहने में या सर्दी से बचने में आपकी हेल्प करेंगे। और अगर आप उन पत्तों को नहीं चबा सकते हो तो आप तुलसी के पत्तों को चाय में मिला के भी आप ले सकते हैं। तुलसी के पत्ते और साथ में लौंग, वो आपकी बॉडी को गर्म रखने में बहुत ही अच्छा और अहम रोल निभाती है। सर्दी के मौसम में दोस्तों बच्चे हों या बड़े, कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो नाक है वो ब्लॉक हो जाता है कफ की वजह से, जिससे हमें सांस लेने में, या बच्चों को तो बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो अगर सर्दी लग चुकी है तो भी, और अगर सर्दी से बचना है तो भी, जैसे ही सर्दी स्टार्ट होती है, अब बच्चों की नाक में या खुद की नाक में भी अगर आपको प्रॉब्लम रहती है नाक के ब्लॉक होने की, तो रात के टाइम सोते समय आप 2 बूंद सरसों के तेल की आप डाल सकते हैं, दोनों नाक में डाल लीजिए। उससे आपके नाक के अंदर चिकनाई बनी रहेगी और आपको सर्दी में जो ब्लॉकेज की प्रॉब्लम है, जिससे आपको सांस लेने में परेशानी होती है, वो आपको नहीं होगी। और बच्चे को भी अगर आप लगाते हो, खासकर बच्चों को तो बल्कि डेली लगाना चाहिए। सर्दी जैसे स्टार्ट होती है, आप रात के टाइम डेली 2 बूंद उनके नाक में डाल दीजिए, तो उनको रात को सोने में कोई भी परेशानी नहीं होगी।
सर्दियों के मौसम में जो छोटे बच्चे होते हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, तो मोस्टली पेरेंट्स जो होते हैं वो बच्चों की मालिश करते हैं। तो बच्चों की मालिश के लिए आप सरसों के तेल में अजवाइन, कपूर और लहसुन की कुछ कलियां मिलाकर उसको थोड़ा सा पका लीजिए, और वो एक तेल बना के उसको बाद में छान के किसी शीशे के बाउल में बंद करके रख लीजिए, या कोई और छोटी शीशी हो उसके अंदर डाल के रख लीजिए। और रात के टाइम उसको थोड़ा सा निवाया करके आप बच्चे की मालिश कर सकती हैं अच्छे से। उनके सीने पे, उनके तलवों की मालिश करने से बच्चों को बहुत राहत मिलती है, और उससे उनकी जो बॉडी है वो भी गर्म रहती है। तो सर्दी से बचने में ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण रोल निभाती है। सर्दी से बचने में दोस्तों अदरक का रस और शहद भी बहुत ही कारगर उपाय है। आप क्या कर सकते हैं कि जो अदरक होती है उसको कस के उसका थोड़ा सा रस निकाल लीजिए, और जो शहद होता है शहद को थोड़ा सा निवाया करके, मतलब तेज गरम नहीं, क्योंकि तेज गरम करने से बच्चों को देने से या बड़ों को भी देने से जीभ जल जाती है। तो हल्का निवाया, जितना बच्चा या फिर बड़ा जो कोई भी ले रहा है उसको पी सकता है, उसमें अदरक के जो रस के कुछ बूंदे डाल लीजिए। और अगर आपको सर्दी ज़्यादा लग चुकी है तो आप उसको 3-4 बार ले सकते हैं पूरे दिन में। और अगर आपको नहीं लगी है, नॉर्मली आपको सर्दी से बचते रहना ही है और आपको खांसी ना हो, तो इस वजह से पूरे दिन में आप एक बार उसको ले सकते हो। तो लेने से उससे आपको खांसी अगर नहीं है तो वो नहीं होगी, और अगर आपके खांसी है तो वो खांसी आपकी जो ज़्यादा है वो आपकी कम होती चली जाएगी और लास्ट में बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। सर्दी के मौसम में स्टीम लेने से भी कफ क्या होता है, दूर हो जाता है, बच्चे हों या बड़े। अगर बच्चा है तो आप उसको अपनी गोद में बिठा के उसको भाप दे सकते हैं। आपके पास स्टीमर है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर स्टीमर नहीं है तो किसी भी मिडल साइज़ के पतीले में पानी गर्म करके उसमें थोड़ा विक्स मिला के भी आप भाप ले सकते हैं। खुद भी ले सकते हैं और आप बच्चों को भी दे सकते हैं। भाप लेने से क्या होगा, जो आपका अंदर कफ जमा हुआ है वो कफ पिघलने लगेगा, और पिघल के बच्चों का तो क्या होता है कि नाक के जरिए या फिर वो पोटी करता है उसके जरिए उसका कफ बाहर आ जाता है, और जो बड़े हैं वो अपने मुंह के जरिए कफ को अपना बाहर निकाल सकते हैं। तो जो स्टीम भी है वो भी एक बहुत ही अच्छा उपाय है आपके कफ को दूर करने का और सर्दी से बचने का। कई बार क्या होता है कि सर्दी के मौसम में जो बच्चों की आंखें हैं वो सूज जाती हैं, और आंखें सूजने से क्या हो जाता है कि वो उनको आंखें खोलने में परेशानी होती है। तो अगर ऐसा हो जाता है तो जैसे आप तवे पे रोटी बनाते हैं तो वो क्या होता है कि तवा गरम रहता है, रात के टाइम आप किसी कॉटन के कपड़े से तवे पे रख के उस कपड़े को हल्का निवाया करके आप बच्चे की आँख को सेक सकते हैं। ऐसे करने से जो बच्चे की आँख सूज गई है वो धीरे धीरे करके 4-5 दिन के अंदर उनकी जो सूजन है वो कम हो जाती है और बच्चे को राहत मिलती है। जब बच्चा बीमार होता है दोस्तों तो हम उसको डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, तो डॉक्टर क्या करते हैं, दवाइयाँ दे देते हैं बहुत सारी। तो जो कई बार ऐसा होता है कि वो दवाइयों का असर ऐसा होता है बच्चे पे कि बच्चा सूसू करना बंद कर देता है। वैसे तो ज़्यादातर क्या होता है कि सर्दी के मौसम में बच्चा बार बार सूसू करता है, लेकिन वो दवाइयाँ इतना अफेक्ट कर देती हैं बॉडी को कि बच्चा सूसू करना बंद कर देता है। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, हींग लगभग हर घर में मिलती है, तो जो हींग होती है वो निवाए पानी में थोड़ा सा उसका पेस्ट बना के, थोड़ा सा गाढ़ा सा पेस्ट बना के बच्चे की नाभि पे लगा दिया जाता है। और बच्चे की नाभि पे लगा के, और बल्कि नाभि के चारों तरफ भी उसको लगा दें, और उसके ऊपर थोड़ा सा कॉटन रख दें ताकि वो बाहर ना निकले। कॉटन लगाने के बाद 1-2 घंटे के बाद बच्चा अपने आप नॉर्मली सुसु कर देता है। अगर उसने सुसु नहीं की है तो 2-3 घंटा, कई बार ऐसा हो जाता है कि कोई तो 15 मिनट में कर देते हैं, लेकिन 2-3 घंटे के अंदर अंदर बच्चा सुसु कर देगा। लेकिन अगर बच्चा तब भी सुसु नहीं कर रहा है तो पेस्ट लगाने के बाद जो बच्चों के जो दोनों पैर होते हैं उन पैरों के अंगूठे के और उंगलियों के बीच में एक एक्यूप्रेशर का पॉइंट होता है, उस एक्यूप्रेशर के पॉइंट को ऐसे ऐसे करके दबा दिया जाता है। उसको दबाने से भी बच्चा क्या कर देता है, सुसु कर देता है। दोस्तों तो ये थे 10 घरेलू नुस्खे जो आप अपने घर में बैठ के भी कर सकते हैं और सर्दी से अपने आप को और अपने परिवार को, अपने बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से बचा सकते हैं। देखो कई बार क्या होता है कि हम छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देते हैं ना, तो जो बीमारी के चांसेस है वो बहुत कम होते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों कि जो ये होम रेमेडीज़ हैं ये बहुत ही हेल्पफुल होती हैं।
बहुत ही ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम हो जाती है तो डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी बन जाता है। लेकिन क्या होता है कि अगर हम स्टार्टिंग में थोड़ी थोड़ी चीज़ पे केयर करेंगे, बच्चों का ध्यान रखेंगे या खुद का भी ध्यान रखेंगे, तो हम सर्दी से बहुत तरीक़ों से बच सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्ते।